দেখছি গো, দেখছি দাঁড়াও তো। বসে আছে
पोर्टवेयर के वीर सावरकर हवाई अड्डे पर आपका स्वागत है। विमान के पूरी तरह रुक जाने तथा सीटबेल्ट संकेत बंद किए जाने तक कृपया अपने स्थान पर ही बैठ रहें और ऊपर लगे सामान कक्ष न खोलें। बाहर का तापमान 28 डिग्री सेल्सियस है। कप्तान जॉन सिमा और इस विमान के कर्मचारी की ओर से एयर इंडिया से यात्रा करने के लिए हम आपके आभारी हैं। आशा है कि भविष्य में भी आप हमें सेवा का अवसर देंगे। यदि आप चाहें तो आप अपने मोबाइल फोन का उपयोग कर सकते हैं। उतरने से पहले